बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम सुनने वालों को और देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अच्छा जी, आज मैं जो है ना अचार गोश्त बना रही थी। मैं कोई बहुत बड़ी कुक नहीं हूँ, बट गेस्ट आ रहे थे, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी अपनी रेसिपी जो है ना शेयर कर दूँ, क्योंकि मेरी रेसिपी थोड़ी-सी डिफरेंट है। यहाँ मेरे पास चिकन था, ये जो है मेल्ट हुआ हुआ नहीं है, रात का फ्रीज़ हुआ हुआ है, और मेरे पास ये 1 केजी से ज़्यादा है। सो इसको जो है मैं अभी सब कह रहे थे कि थोड़ी देर ओवन कर लो, लेकिन मुझे ओवन करना बिल्कुल भी पसंद नहीं। अब मैंने यहाँ पे चिकन लिया और उसको जो है ना थोड़ी देर पहले ही मैंने निकाला था, तो फिर मैंने उसे ना वैसे पीसेस जो है उसको अलग-अलग कर लिया। सारे पीसेस अलग कर लिए और साथ आप देख लें मैंने ना टमाटर यहाँ पर लिए हैं 4 से 5 मैंने बड़े-बड़े टमाटर जो है उनको कट करके रखा हुआ है छोटा-छोटा, और उसके साथ 1 बड़े चम्मच खाने का जो है वो अदरक का पेस्ट है और 1 बड़ा चम्मच लहसुन का पेस्ट। अब हाफ़ जो है वो अदरक का पेस्ट और हाफ़ लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड करूँगी, और इसमें जो दही मैं ऐड करूँगी वो डेढ़ प्याली आप कह लें। ये खाना सर्व करने वाला जो चम्मच मेरे पास था, वो मैंने 2 भर के इसमें ऐड किए हैं। और मैं जो है ना कोई भी चाहे वो कढ़ाई गोश्त बनाऊँ या अचार गोश्त बनाऊँ, मैं बाज़ारी मसाला जो है वो बहुत कम इस्तेमाल करती हूँ। कोशिश करती हूँ उसमें घर के मसाले भी थोड़े ऐड करूँ। अब यहाँ मेरे पास जो है आप देख रहे हैं गोश्त जो है चिकन का, वो 1 केजी से ज़्यादा है। तो मैंने जो छोटा पैकेट होता है ना, वो मैंने इसमें हाफ़ ऐड किया है। हाफ़ से थोड़ा-सा ज़्यादा या हाफ़ ही कह लें। बस इसको मैंने मैरिनेट करके साइड पे रख दिया, और सबसे पहले जो है वो टमाटर का थोड़ा-सा पेस्ट जो है ना वो अलग रेडी करना है। तो उसके लिए मुझे चाहिए थोड़ा-सा ऑयल, बिल्कुल थोड़ी-सी क्वांटिटी ऑयल, उसमें मैंने टमाटर डाल दिए, और टमाटर जो है ना वो आपने बहुत ज़्यादा मैश नहीं करने। ये देखिए अभी खड़े-खड़ा टमाटर ही है, बस इतना ही मैंने इसे पकाया है और मैंने इसको साइड पे कर दिया, क्योंकि ये बाकी जो है ना कढ़ाई में जब डालूँगी अचार को उसके साथ, तो ये बहुत अच्छा जो उसके साथ भी पक जाएगा। अब आपने इतना ऑयल लेना है कि माइंड में रखिएगा कि वो जो टमाटर पेस्ट बनाया है उसमें भी ऑयल था। अच्छा, यहाँ सबसे जो मज़े वाली बात मेरी अचार गोश्त या कढ़ाई गोश्त की, मैं ना प्याज़ ज़रूर जो है ना वो ऐड करती हूँ, इससे ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है। मोस्टली अचार गोश्त में और कढ़ाई गोश्त में प्याज़ जो है इस्तेमाल नहीं होते। अच्छा जी, उसके साथ मैंने कहा सब्ज़ मिर्च जो है ना उसको रेडी कर लूँ। रेडी मैंने कैसे किया, लेमन और जो थोड़ा-सा मैंने जो अचार गोश्त का मसाला था ना पैकेट वाला, वो मैंने रख लिया था, उसको मैंने ये लिया और लेमन के साथ भर-भर के मैंने जो सब्ज़ मिर्च है ना, उनको भर लिया। तो ये मैं वैसे इसमें कम डाल रही हूँ, सब कह रहे थे बहुत कड़वी सब्ज़ मिर्च है, तो ज़्यादा ना हो जाए। वैसे मैं अचार गोश्त में बहुत ज़्यादा सब्ज़ मिर्च डालती हूँ और इतनी मज़े की लगती है ना। अब ये थोड़े-थोड़े से ब्राउन हुए थे, तो बाकी जो लहसुन अदरक का पेस्ट है वो भी शामिल कर दिया। अब इसके बाद जो मेरे पास ये कढ़ाई गोश्त मैरिनेट हुआ हुआ था, तो उसको भी मैंने शामिल कर लिया। अच्छे तरीके से बाउल में जितना मसाला है ना, वो सारा प्लीज़ ऐड कीजिएगा, वेस्ट ना हो। अच्छा, अभी मैंने यहाँ पर जो ये ना फ्लेम है वो हाई रखा हुआ है। हाई थोड़ा-सा मैं इसको हिला के उसके बाद बाकी तमाम मसाला जार जो है ना वो भी ऐड करूँगी। यहाँ मैंने नमक ऐड किया है थोड़ा-सा हस्बे ज़रूरत। थोड़ा-सा मैंने इसमें ज़ीरा ऐड किया है। उसके बाद मेरे पास ये जो टमाटर का पेस्ट था ना, इसको आपने ऐड कर देना है। अच्छा, फ्लेम जो है ना वो बहुत हाई मत रखिएगा, जब मसाला वग़ैरह ऐड करते हुए मैं थोड़ा-सा मैंने जो है ना वो फ्लेम वो कम कर लिया है, मीडियम है। अब ताकि जो मेरे 2-4 मसाले हैं वो भी मैं ऐड कर लूँ। अच्छा, उसके साथ मज़े की बात ये है कि ये मेरे आस-पास से लोग जितने खड़े थे ना, वो हमारे स्टोव इतने बिज़ी थे, कुछ ना कुछ बना रहे थे, साथ काम चल रहा था ना, मज़ा भी बहुत आ रहा था। अच्छा, यहाँ मैंने थोड़ी-सी लाल मिर्च कुटी हुई इसमें ऐड की है, इससे कलर बहुत प्यारा था, वरना ना अचार गोश्त ब्लैक ही शेड देता है। और आपको मैंने बताया था मैं बाज़ार के जो है मसाला पैकेट का कोई भी वो ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ। अब इसके बाद यहाँ मैंने जो है ना सूखा धनिया पिसा हुआ, ये 1 टीस्पून और 1 टीस्पून आप लाल मिर्च ये मैंने ऐड किए। मतलब मैंने घर की जो है ना वो 4 एक चीज़ें इसमें ऐड की हैं। लेकिन आप अगर आपको मैं सिखा नहीं सकती, लेकिन आप मेरा बनने के बाद ज़रूर कलर वग़ैरह टेक्सचर देख के बताइएगा कि आपको जो है ये मेरा अचार गोश्त कैसा लगा। अच्छा, पहले मैंने फ्लेम ऊँचा-ऊँचा ही रखा है, यहाँ मेरे साथ एक बहुत बड़ा मिसहैप हो गया था, वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि वो क्या हुआ था।
अच्छा यहाँ पे जी पहले फ्लेम ऊँचा रखा पे मैंने मीडियम पे करके थोड़ा-सा मैंने कहा चिकन को गलना चाहिए। वैसे तो दही ऐड करें तो टेंशन की बात ही नहीं है। बहुत अच्छा जो है ना वो चिकन जो है वो गल जाता है। यहाँ मेरा बिल्कुल ये जो है ना रेडी हो गया था अचार को। उसके बाद जो मैंने बंद कर दिया, स्टोव बंद कर दिया और उसके बाद एंड में मैंने जो चिली थी ना भरी हुई फुल लेमन और मसाले सब वो मैंने उसके साथ ऐड कर दिए। अच्छा मिसहैप मैं आपको बता दूँ इससे पहले कि मेरी जो वीडियो है वो एंड हो जाए। अच्छा यहाँ पे जो मुझे कहा गया था कि ये बड़े फ़ख्र से ये आपके लिए ना प्याज़ कट करके हमने रखे हुए हैं। आप जल्दी-जल्दी से बस जो है ना अचार कुछ रेडी करें। मैं भी बड़ी खुश होगी, लेकिन कभी भी प्याज़ जो है वो पहले कट करके ना रखें क्योंकि मौसम के लिहाज़ से मेरे ख़्याल में उसमें जो रस होता है वो सारा जो है ना वो उड़ जाता है। और मेरे ख़्याल में प्याज़ जो है वो 4 से 5 घंटा पहले कट करके रखे हुए थे तो वो बिल्कुल ड्राई हो गए और मुझे इस चीज़ का आइडिया ही नहीं रहा। और जब मैं बना रही थी तो तब मुझे पता चला कि ये प्याज़ जो है ना बहुत ड्राई थे। बट उसके बावजूद जो है मेरे जो अचार गोश्त था वो बहुत अच्छा रेडी हो गया। अच्छा प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको जो मेरी ना वीडियो कैसी लगी है और मैं वीडियो किस तरह की बनाऊँ। वैसे आपको इस तरह की मेरी छोटी-मोटी वीडियोज़ जो है ना वो देखने को मिलती रहेंगी और मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको ज़रूर लाइक कर दीजिए। चैनल भी आपका अपना है, इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मुझे आपके कमेंट्स का, आपकी राय का शिद्दत से इंतज़ार रहेगा। अपना बहुत सा ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।